दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है ट्रक के पीछे चेन क्यों बांधी जाती है? एक, गाड़ियों को डिस्टेंस रखने का सिग्नल चेन लटकती रहती है और चलती गाड़ियों को विजुअल प्लस साउंड वार्निंग मिलती है कि ट्रक के बिल्कुल पास ना आए। दो, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी को जमीन में डिस्चार्ज करना। ट्रक चलने पर बॉडी पर स्टैटिक चार्ज जमा हो जाता है। चेन जमीन से टच होकर इस चार्ज को सेफली अर्थ कर देती है ताकि स्पार्क या आग का रिस्क ना हो, खासकर फ्यूल कैरिंग ट्रक्स।